दोस्तों, यदि आप सर्दी खांसी में किसी प्रकार की एलोपैथिक मेडिसिन का इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं तो आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं आयुर्वेदिक बैद्यनाथ कंपनी द्वारा बनाई गई सितोप्लादी चूर्ण के बारे में। दोस्तों, सितोप्लादी चूर्ण क्या काम आता है, किस किस दिक्कत को दूर करता है, डॉक्टर कब इस्तेमाल क्या करते हैं, साथ ही इसका रिजल्ट किस तरह का देखने को मिलता है, पूरी जानकारी दूंगा, तो वीडियो में आखिर तक जरूर से बने रहेगा। हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल हेल्थी लाइफ। फ्रेंड्स, सितोप्लादी चूर्ण इसमें साफ साफ मेंशन किया गया है सभी प्रकार की खांसी में उपयोगी। लेकिन दोस्तों, यह सभी प्रकार के खांसी को तो दूर करने का काम करती ही है, साथ ही इसके अन्य भी और कई सारे फायदे देखने को मिल जाते हैं। फ्रेंड्स, इसमें क्या पाया जाता है? इसमें पाया जाता है वंशलोचन, पीपली, छोटी इलायची, दालचीनी, उसके साथ में मिश्री पाई जाती है। यह क्या काम करते हैं, ये सारे मिलकर के किन किन दिक्कतों को दूर करते हैं? तो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा, यह जो वंशलोचन है फेफड़ों में होने वाली दिक्कतों को दूर करने का काम करती है। मिश्री गले की खराश को दूर करने का काम करती है। पीपली खांसी और कफ को दूर करने का काम करती है। छोटी इलायची सांसों में होने वाली दुर्गंध को दूर करने का काम करती है। साथ ही जो दालचीनी पाई जाती है वह सीने में होने वाली जकड़न और सूजन को दूर करने का कार्य करती है। तो फ्रेंड्स, ये जो सारे कंटेंट पाए जाते हैं पूरी तरह से हर्बल हैं, सेफ हैं, बॉडी के लिए सुरक्षित होता है। साथ ही दोस्तों, इसका इस्तेमाल किन किन दिक्कतों में किया जाता है ये साफ साफ मेंशन किया गया है। इसमें जो कंटेंट पाए जाते हैं वो सारे मिल करके होने वाली सूखी खांसी, कफ युक्त खांसी, हाथ पैर में होने वाला जलन, भूख को बढ़ाना, साथ ही सर्दी जुकाम के कारण होने वाले आलस्य को दूर करने का काम करती है। दोस्तों, इसका जो रिजल्ट है बेहतरीन देखने को मिल जाता है, लेकिन यह पूरी तरह से हर्बल है, आयुर्वेदिक है, इसलिए इसका रिजल्ट देखने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है। थोड़ा समय यूज करने के बाद ही इसका असर, इसका अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। फ्रेंड्स, इसकी डोज की बात करें तो डोज आधी से 1 चम्मच दिन में 2 बार सुबह शाम शहद के साथ सेवन कर सकते हैं। एडल्ट यानी बड़े लोगों के लिए यह डोज है। बच्चों के लिए डोज डॉक्टर तय करेंगे, डॉक्टर बताते हैं। फ्रेंड्स, इसकी साइड इफेक्ट की बात करें और प्राइस की बात करें तो प्राइस इसकी 99 रुपये इसकी प्राइस है। साइड इफेक्ट की बात करें तो जैसे मैंने बताया पूरी तरह से आयुर्वेदिक है, तो साइड इफेक्ट ज़्यादातर देखने को नहीं मिलते। 30 ग्राम की यह चूर्ण है। साइड इफेक्ट जब भी आपको देखने को मिले रेयर है, शायद ही किसी को देखने को मिल जाए। कोई भी साइड इफेक्ट देखने को मिल रहा है तो इसका सेवन करना तुरंत बंद कर दें। देखेंगे जो भी साइड इफेक्ट, जो भी दिक्कत हो रही होगी दूर हो जाएगी। दोस्तों, वीडियो के आखिर में कहना चाहूँगा, किसी भी प्रकार की मेडिसिन, किसी भी प्रकार की दवा हमेशा डॉक्टर से परामर्श करके ही सेवन क्या करें, इस्तेमाल क्या करें। मेरे द्वारा बताई गई जानकारी सिर्फ आपके नॉलेज के लिए है। दोस्तों, यह वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर से कर दीजिएगा। मेरे चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में आखिर तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग।